अगर आपका दिमाग तेज है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद पेप्सी निकलेगा या डॉक्टर पेपर? जिनको लगता है इसके अंदर पेप्सी निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में वी लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर डॉक्टर पेपर निकलेगा वह सब्सक्राइब करके कमेंट में ए लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। अगर तू इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करता है तो तुझे अगले आने वाले 1 घंटे में एक बहुत बड़ा खुशखबरी मिलेगी। यदि तुझे विश्वास नहीं होता तो खुद ही अनुभव कर, और बेटा जाते जाते कमेंट में जय माँ सरस्वती जरूर लिख देना। दोस्तों ही तो पेप्सी था जिसका जवाब सही, तो कमेंट कीजिए।